एक बार बंदर ने आईना पाया और उसने अपना मुंह देखकर बोला, वाह, मैं तो हीरो लगता हूँ। बिल्ली बोली, दे मुझे भी देखने। बंदर ने शरारत की और आईना उल्टा पकड़ा। बिल्ली कुछ नहीं देख पाए और चिल्लाए, ये टूटा हुआ है। बंदर हंस हंस कर लोटपोट हो गया। गुस्साए बिल्ली ने उसकी पूंछ खींच ली। बंदर पेड़ पर चढ़ गया, लेकिन गलती से ऊपर से केला फेंक दिया। बिल्ली ने तुरंत पकड़कर खा लिया और बोली, आईना रख ले, मुझे तो केला चाहिए। बंदर मुंह लटकाकर रह गया और सब गांव वाले हंस पड़े।